अस्सलाम वालेकुम। क्या आप भी मुर्गों का शौक़ करते करते साथ में बिज़नेस करना चाहते हैं? जो लोग मुर्गों के शौकीन हैं उनके लिए ये बिज़नेस एक परफेक्ट लेवल का बिज़नेस हो सकता है। वो एक बिज़नेस की स्ट्रेटजी को उठा सकते हैं, अपने शौक़ को ही अपना बिज़नेस बना सकते हैं। ये बिज़नेस कैसे बनाना है, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो हाय गाइस, दिस इज़ वसीम एंड कैसर। सो लेट्स गो टू असील नवाबी लेटेस्ट वीडियो। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, बिज़नेस कैसे करना है वो आपका भाई आपको बताएगा कैसे करना है। हमने सबसे पहले अपना पॉकेट मनी देखना है, ये कितना है या कितना गुंजाइश है या कितना हम कर सकते हैं। ये ज़्यादा से ज़्यादा भाई, ज़्यादा से ज़्यादा आपका 15,000 रुपया या 12,000 रुपया कह लें, 12 से 13,000 रुपया आपका ख़र्चा होगा भाई। तो इतने से टाइम भी लगेगा। ये हम आप सोचें या हम कहें कि टाइम नहीं लगेगा, नहीं जी कि टाइम नहीं लगेगा, टाइम भी भाई इस पे लगेगा, लेकिन टाइम तो लगेगा, इसकी एवरेज भी आएगी। एवरेज कैसे आएगी वो हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं। वो कैसे आएगी, आपने सबसे पहले मिसाल के तौर पे 15,000 रुपया कर लिया। 15,000 के आपने बाज़ार में जाना है। ये लाहौर से हीरा ब्रीड के आपने एग्ज़ लेने हैं। एक एग्ज़ की कीमत है 500 रुपये मार्केट में। अगर मिसाल के तौर पे आप लेने गए हैं, ठीक है, नहीं आपको पता लग रहा, हमसे रब्ता करें, हम आपको लेके देंगे। हीरा ब्रीड के एग्ज़ 500 का जो एक एग्ज़ है, आपने 10,000 के एग्ज़ ले लेने हैं। 10,000 के एग्ज़ कितने आएंगे जी? 20 एग्ज़ आएंगे। इंक्यूबेटर लेना है बाज़ार से 2500 का, वो आएगा जी। उसके साथ आपने साथ ही उसके आपने लेना है एक बैटरी और एक कन्वर्टर। वो किस चीज़ के लिए कि लाइट चली जाती है। लाइट हमारे पाकिस्तान में कभी रहती है कभी नहीं रहती, ये बड़ा इशू आ रहा है आजकल। तो लिहाजा इस चीज़ का भी हमने ख्याल रखना है, क्योंकि महंगे तरीन एग्ज़ आएंगे, उनमें से लाइट की वजह से ख़राब हो जाए तो वो फिर मज़ा नहीं आता। लिहाजा चलो जी, ये सारा कुछ हो गया। इसके बाद हमने क्या करना है जी, आगे की 20 अंडे हैं जी। 20 अंडों में आप कह लें कि चलो जी 5 अंडे ख़राब हो गए। हाँ, एक बात तो कहनी मैं भूल गया, सॉरी भाई, कि अंडे आपने गारंटी वाले बंदे के पास से लेने हैं, जिससे भी लेने हैं। गारंटी वाला फर्टाइल अंडे हों, अच्छे हों, जिसकी गारंटी भी हो कि हाँ भाई इसमें से बच्चे निकलेंगे। वो ना हो कि वो कोई पुराने एग्ज़ आपको उठा के दे दे, आप ले आके जी उसके मशीन के अंदर रख दें, फिर वो ख़राब हो जाएं, आप मुझे भी बददुआएं दें तो खुद भी देखें ये क्या हो गया। लिहाजा एग्ज़ जिससे भी लेने हैं, अंडे जिससे भी लेने हैं, आपने गारंटी के तौर पे लेने हैं कि हाँ भाई ये फर्टाइल अंडे हैं, इनमें से बच्चे निकलेंगे। उसके बाद भाई 20 अंडे उसमें रख दिए। 20 के बाद मिसाल के तौर पे 5 अंडे जो उसमें ख़राब हो गए, पीछे रह गए 15 बच्चे रह गए। उनकी अच्छे से आप परवरिश करें। परवरिश कैसे करनी है वो इस वीडियो में तो मुकम्मल नहीं हो सकता, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। लिहाजा उसकी वीडियो अलहदा से हम बनाएंगे। तो लिहाजा आपके 15 बच्चे निकल आए, उसमें भी यार 5 आप उड़ा दें और एस्पायर कर दें, पीछे रह गए 10 में कोई 2-4 नर निकल आएंगे, 2-4 मादा निकल आएंगी। लिहाजा वो 8 माह में आपके पूरे मुर्गी मुर्गा बन जाएंगे। 8 माह के बाद वो पेड़ बनना शुरू हो जाएंगे। जब पेड़ बन जाएंगे उसके आप बच्चे जोड़े मिला के उस अंडे लें, उनके अंडा लेके एक अंडा आराम से 500 का 400 का मार्केट में सेल हो रहा है, और इसकी डिमांड भी बहुत है। इतनी डिमांड है कि आप सोच भी नहीं सकते। अगर डिमांड नहीं, कोई और नहीं ख़रीदता, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं, मैं आपके बिकाऊँगा। और मैं खुद ख़रीदार हूँ, 350-400 का मैं लूँगा, आगे मैं जितने का मर्ज़ी सेल करूँ। लिहाजा इतनी मार्केट है हीरा ब्रीड की, और इसकी मांग भी बहुत है। अगर आप अंडे नहीं सेल करना चाहते, आप इनकी ब्रीड करवाएं, बच्चे आगे बेचें, उनका भी बहुत अच्छा खासा रेट मिलता है और डिमांड भी बहुत है हीरा ब्रीड की। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। तो बस यार इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, अगर अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक करें। अगर अब भी आपका कोई क्वेश्चन है इस वीडियो से रिलेटेड तो नीचे कमेंट करें, हम आपका रिप्लाई लाजमी करेंगे। सो आई होप यू लाइक दिस वीडियो। थैंक यू।